पाइप का पीस लिया है, बैलून के अंदर डाला है और उस दूसरे पाइप को टेप से अटैच कर दिया है और भाई ये ट्रेन का हॉर्न बन गया। तो उसके लिए चाहिए होगा हमें एक पाइप और एक टेप और एक ये बैलून और अपनी ये आरी। तो सबसे पहले करा क्या है, इस पाइप को काट दिया है छोटा सा ताकि ये बैलून इसके अंदर फिट आया और उसको बगल में लगा सके। तो सबसे पहले इस पाइप को ही काट लेते हैं। पाइप काट लिया है, अब इस बैलून को छोटे पाइप के ऊपर चढ़ाना है। तो भाई इसे बड़ी मुश्किल से अटैच तो कर लिया, अब इसे जल्दी से टेप से लगा देता हूँ क्योंकि बहुत माथा पीछे होगी भाई इससे। बन चुका है अपना ये ट्रेन का हॉर्न। अब इसे देखते हैं कि इसमें से आवाज आती है या नहीं। अगर इसमें से आवाज आई तो भाई प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लो।